स्लाइम का केक बनाएंगे। चलो अब हम स्लाइम देखते हैं कि कैसी है, और इस वीडियो को शेयर और लाइक करना और सब्सक्राइब भी कर देना अगर हो सके तो। ठीक है, तो अब हम लेट्स स्टार्ट। चलो हम तो सबसे पहले हम स्लाइम ले लेते हैं। स्लाइम आपके पास है वो तो कमेंट्स में बताना, और स्लाइम की वो भी दिखा देना। ठीक है, स्लाइम में समझ आ रहा है क्या चीज़ है आपके पास, क्या कौन स्लाइम में क्या है। ठीक है, एक पेंसिल ले लेते हैं, निकालने में मुश्किल हो तो ले लेते हैं। हमने नीचे रख दी है, एक पतली सी बन गई है, ज़मीन में प्लेन बन गई। अब हम इसकी को टॉपिक्स लाते हैं, जब तक आप स्लाइम को देख लें। आपको नहीं दिखेंगे तो हम लगा दे, हमें आपको दिखा देंगे। और ये रही उसकी फ्लावर जो हमने इंग्रेडिएंट्स ले लिए। वन छाप बन गई। ये स्लाइम के अंदर ही होंगे, तो आप स्लाइम पे से छुटा सकते हो। वन छाप, टू छाप। अब ये हम यहाँ लगा देते हैं। इप्स, चलो अब इसकी बारी। ये ब्लॉक आपको कहीं भी मिल जाएगा। चलो हम इसको लगा देते हैं स्टिक्स। अब मैं इस प्लेट को लेती हूँ, और मैं हमारे पास एक बेयर है, बेयर चाइना बाबा भी, और ऐसे भी होता है। मैंने अभी अपनी सिटी की नीचे वाली शॉप से लिया था। देखो बा बेबी, हेलो बा बेबी, क्या बचाओ। हैप्पी बर्थडे बेबी, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे बा बेबी, हैप्पी बर्थडे टू यू, थैंक यू। अब ये हो गया है 4 ईयर, ये हो गया है, ये 10 मंथ्स का, 1 मंथ का है, तो ये 2 मंथ का हो गया। नहीं, 2 मंथ का नहीं हुआ, ये 2 इयर्स का हो गया। ठीक है, तो टॉपिंग खाऊंगा, और इसकी टॉपिंग खानी है। पहले मैं केक तो काट लूँ। ठीक है, पूरा काट दूँ, वरना ये स्लाइम से चिपक जाएगा, क्योंकि स्लाइम केक है। और टॉयज को भी वैसे भी स्लाइम केक ही खाना चाहिए। हमने रख दिया, ये पीस बन गया है। अब दूसरा खत्म कर लिया उसने एक